हेलो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं आइसर ट्रैक्टर 557 4WD प्राइमर G3 की। जैसा कि आपको नाम में दिख रहा होगा 4WD यानी ये 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है। अगर इसकी कुछ हॉर्स पावर और अदर स्पेसिफिकेशंस की बात करी जाए तो इसका इंजन जो है वो 50 हॉर्स पावर की ऊर्जा प्रोड्यूस करता है और जिसका जो इंजन है वो 3.3 लीटर का इसका इंजन है, जो कि 3 सिलेंडर्स में बटा हुआ है। ठीक है, तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।